हेलो दोस्तों, यह ग्रुप डी की प्रीवियस ईयर आंसर की आप लोग देख सकते हो कि प्रीवियस ईयर कैसे कैसे क्वेश्चन बन रहे थे। जैसे कि आप लोग देख सकते हो प्रश्न 5वां, वह सबसे छोटी प्राकृतिक संख्या ज्ञात कीजिए जो 33, 72 और 11 और 18 से विभाजित हो। आप लोग देख सकते हो इसमें ऑप्शन नंबर 4 है सही करेक्ट। आपको मैं इसमें हल करके नहीं दिखा सकता, नहीं तो बहुत लंबी वीडियो हो जाएगी। आप लोग इसमें देख सकते हो किस लेवल के क्वेश्चन बन रहे थे प्रीवियस ईयर एग्जाम में।